हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होगे, हेल्दी होगे, स्वस्थ होगे। यही हमारे चैनल का मोटिव है, उद्देश्य है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के बारे में कि स्लीप एपनिया क्या है, इसके कारण, इसके लक्षण, ऑल अबाउट ऑफ स्लीप एपनिया। लेकिन अगर आपने अपने ही चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप हमेशा हेल्दी और स्वस्थ रहें। की जानकारी सबसे पहले आपके पास पहुँचे। अगर आप चैनल पर नए हो तो आप देख रहे हो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है, बिल नोटिफिकेशन है, उसको दबाएं, क्योंकि हेल्दी और स्वस्थ होने की जानकारी सबसे पहले आपके पास पहुँचे। जब कोई व्यक्ति रात को सोता है तब वायु मार्ग की मांसपेशियां बहुत ही सक्रिय हो जाती हैं, जिससे फेफड़ों के लिए पर्याप्त हवा नहीं प्रदान करता और श्वसन प्रभावित होता है। कभी कभी सांस लेने की दिक्कत करता है, जिसे एपनिया कहा जाता है। ये मूल रूप से 30 से 40 साल की उम्र के लोगों को प्रभावित करता है। इसलिए एपनिया अंततः मोटापा और रक्तचाप जैसे मधुमेह और जोखिम वाले कारकों को बढ़ाता है, क्योंकि शरीर में सोने की हानि होने की प्रतिक्रिया इंसुलिन बनने की क्रिया रोकती है, जो मधुमेह पैदा होने का कारण है। अगर इंसुलिन नहीं बनेगा तो मधुमेह यानी डायबिटीज़ के कारण वह अहम हो जाते हैं। क्या है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया? ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया एक ऐसी बीमारी है जिसका संबंध नींद और सांस दोनों से है। इस बीमारी में जब भी आप सोते हो तो आपकी नाक और मुंह ऊपरी हिस्से में हवा भर जाती है। इस वजह से नाक का कुछ हिस्सा, पूरी नाक जाम हो जाती है। आप मुंह से सांस लेने लगते हो, जबकि हवा के दबाव के कारण नाक से आवाज़ आने लगती है। इसलिए आपने देखा होगा ज़्यादातर लोग जब खर्राटे लेते हैं तो उनका मुंह पूरा ही आधा खुला होता है। इस बीमारी के कारण फेफड़ों को हवा बाहर निकालने के लिए ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। ये एक खतरनाक बीमारी है, क्योंकि इसके कारण कई बार सांस रुक जाती है और व्यक्ति की मृत्यु हो सकती है। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के कारण, इस बीमारी के कई कारण हो सकते हैं। ज़्यादा वजन होना कारण है, या मोटापे की वजह से गले का साइज बढ़ जाता है। सबकी नाक और मुंह वगैरह अंदरूनी हिस्से का आकार घट जाना, इसलिए भी ये परेशानी हो सकती है। कई बार टॉन्सिल बढ़ जाने के कारण भी ये परेशानी हो सकती है। गले या सांस की नली के पास ज़रूरत से ज़्यादा टिश्यू उग जाने से, अल्कोहलिक होने से परेशानी हो सकती है। नींद की दवा लेने से भी ये परेशानी हो सकती है। लक्षण स्लीप एपनिया के सामान्य लक्षणों में से है कि सुबह समय सिर दर्द होना, एकाग्र होने में असमर्थ होना, चिड़चिड़ाहट होना, अवसाद होना, मिजाज में उतार चढ़ाव होना, मूत्र तैयार बार बार करना, जाते समय सूखा हुआ मुंह या पीड़ा युक्त गला, सांस में कमी, बार बार जागना, खर्राटे लेना। स्लीप एपनिया के घरेलू उपचार, इलाज और परहेज और आहार लेने योग्य आहार ही ताज़े फल, सब्जियाँ, साबुत अनाज अधिक मात्रा में ले, कम वसायुक्त डेयरी उत्पाद, स्वास्थ्यवर्धक वसा, जैतून का तेल, रेशेदार आहार जैसे हरी पत्तेदार सब्जियाँ, सलाद फल, इनके पर सलाद लें और इन चीज़ों का परहेज करें। चाय, कॉफ़ी, कैफीन युक्त उत्पाद का परहेज करें। तामसिक भोजन का परहेज करें। योग और व्यायाम, गले के व्यायाम हवा के मार्ग की स्थितियाँ मांसपेशियों को मजबूत बनाकर स्लीप एपनिया की गंभीरता को कम करते हैं, इनका ध्वस्त होने का संभावना को घटाते हैं। अपनी जीभ में अपने मुख को छत तालू के विरुद्ध सपाट टिका दें और ऊपरी हिस्से के बाजू में ब्रश करें। ब्रश करने की क्रिया 5 बार दोहराएं। ऐसा दिन में 3 बार करें। दिन में 1 बार या 3 मिनट के लिए अपनी जीभ को तालू से चिपका और तालू को जीभ पर दबाव डालें। मुँह के भीतर एक तरफ उंगली रखें, उंगली गाल के विपरीत रखें। ठीक उसी समय गाल की मांसपेशियों को विपरीत खींचें। 10 बार दोहराएं। अपने होठों को चुंबन की अवस्था में रखें, होठों को गुब्बारे में रखें। एरोबिक्स करें, पैदल चलें। घरेलू उपचार, रात्रि के भोजन और सोने के बीच कम से कम 2 घंटे का अंतराल रखें। से सोएं। व्यायाम नियमित रूप से पालन करें। नींद नियमित समय का पालन करें। पीठ के बल न सोते हुए करवट से सोएं। रात के समय नाक को मारकर स्लाइन स्प्रे या पिलाने की औषधियाँ या अधिक पात्र खुला रखें। बिस्तर के सिरे 4-5 फोम के टुकड़े रखें। तकियों का प्रयोग कर सकते हैं। स्लीप एपनिया की रोकथाम और जटिलता, रोकथाम और बचाव, शराब का सेवन न करें। सोने से पहले औषधियों जैसे नींद की गोलियाँ, शांतिवर्धक दवाएं, ये आपके गले की मांसपेशियों को आराम देती हैं, आपकी श्वास धीमी करती हैं। ध्यानपूर्वक खाएं, नियमित व्यायाम करें, उचित वजन बनाए रखें, धूम्रपान त्यागें। डॉक्टर को कब दिखाएं?
संपर्क करें। यदि आपको दिन के समय उन्नतिपन या थकावट है, जाते समय सूखा मुंह या पीड़ा युक्त गला, सुबह के समय सिर दर्द होता है, एकाग्र होने में कठिनाई, भूलने के समय से अवसाद या चिड़चिड़ापन या घबराहटें आती हैं, या नींद दौरान श्वसन समस्या है, तो आप डॉक्टर की सलाह ले सकते हो और ट्रीटमेंट ले सकते हो। उपचार और निदान। इलाज नहीं होने पर ये बीमारी कई गंभीर स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बन सकती है, जैसे स्ट्रोक, हाई ब्लड प्रेशर, दिल का दौरा, अनियमित दिल की धड़कन, अवसाद, थकान, डायबिटीज से दर्द, ADHD के कारण शिक्षण की भिन्नता और गतिविधियाँ खराब प्रदर्शन बन सकती है। यदि आप इस बीमारी के लक्षण हैं तो आप डॉक्टर को स्लीप एपनिया परीक्षण करने के लिए कह सकते हैं। फिर पेलिसोनिक कहा जाता है, ये एक पेलिसोनिक सोने की गतिविधियों का अध्ययन है और इसके द्वारा ताकि पता चल सके आपके वास्तव में एपनिया है यदि आप किसी अन्य बात। अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर सब्सक्राइब करें चैनल को। थैंक यू फॉर वॉचिंग।